एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था, लेकिन एक शरारती तोता उसकी सारी मेहनत खराब कर रहा था। वह तोता रोज किसान के खेत में आता और मीठे मीठे फल खाकर उड़ जाता। एक दिन किसान ने सोचा, आज मैं इस शरारती तोते को जरूर पकड़ूंगा। अरे कहां जा रहा है? रुको, तुम्हें छोड़ नहीं सकता। अब शांत हो जाओ। मुझे मत मारो। तभी अचानक तोता बोला, मुझे मत मारो, मैं तुम्हारी किस्मत बदल सकता हूं। तोता किसान को जंगल ले गया। जमीन के नीचे कुछ छुपा था। हाँ, मिल गया। वह खजाना था, सोने के सिक्के, सच में खजाना। अच्छाई का फल हमेशा अच्छा होता है। किसान बहुत खुश हुआ, उसे तोते को आजाद कर दिया। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।